हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी लाउड फैन नॉइस आ रही है आपके लैपटॉप में तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करा जाए आज की वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। तो बहुत ही आसान से मेथड उनको फॉलो करना है और उनमें से कोई ना कोई मेथड आपका वर्क करेगा ज़रूर। मुझे क्योंकि ये प्रॉब्लम आई थी और मैंने ये सारे मेथड ट्राई किए थे, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सबसे पहले तो आपको क्या अपने जो फ़ैन है उनको चेक करना है कि उनमें कुछ डस्ट वगैरह तो नहीं फंस गई है। तो डस्ट को रिमूव कर लीजिएगा, झाड़ लीजिएगा और अच्छे से क्लीन कर लेना है। अगर फिर प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है, जो आपके डिवाइस में आपने चेक करना है कि आपने जो एंटीवायरस है वो इंस्टॉल किया है या नहीं, क्योंकि कभी कभी मालवेयर अटैक हो जाता है, जो वायरस है उसका अटैक हो जाता है आपके जो लैपटॉप में। तो उसके कारण ये प्रॉब्लम आती है कि आपको जो फ़ैन है वो अच्छे से वर्क नहीं कर पाता है। तो अगर ये भी प्रॉब्लम नहीं है तो उसके बाद आपको चेक करना है, जब भी आप अपने लैपटॉप को यूज़ कर रहे हो तो उसको एक प्लेन जगह में यूज़ करो, ना कि ऊबड़ खाबड़ जगह में। एक सरफेस उसका बहुत ही अच्छा होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी सरफेस अच्छा नहीं होता, उसको ठोकर लगती है जिसके कारण उसके फ़ैन में वर्किंग में कुछ प्रॉब्लम आती है। और साथ में अगर आप अपने जो लैपटॉप है उसमें आप हैवी गेम प्ले करते हो, उसके कारण आपके जो डिवाइस है जो लैपटॉप है वो हीटअप बहुत ज़्यादा होता है। तो इसके कारण आपके जो कूलर है वो अच्छे से वर्क नहीं करता। तो आपको एक एडिशनल कूलर भी इंस्टॉल करना है जिससे कि हीट हो जब आपका जो पीसी वो उसमें प्रॉब्लम ना हो। तो ये सब ट्राई करना है। अगर फिर भी प्रॉब्लम ना हो तो आपको क्या करना है, अपने जो फ़ैन है उसको चेक करवाना है और उसको रिप्लेस कर देना है, क्योंकि कभी कभी आपका जो फ़ैन है वो भी ख़राब हो जाता है, तो उसके कारण ये सब प्रॉब्लम आ जाती है। तो होप करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी आपको। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।